बुढ़ा आदमी टमाटर की टोकरी ले जा रहा था, पर रास्ते में टमाटर गिरते जा रहे थे। फिर अचानक तेज बारिश हुई और जमीन पर पड़े टमाटर अंकुरित होकर पौधे बन गए। डेजर्ट में छोटी सी लाइफ फिर से चमक उठी, लेकिन कुछ ही देर बाद आसमां से फायर बर्ड उतर आई और उसने सारे टमाटर के पौधे जलकर राख कर दिए। सब कुछ खत्म लग रहा था, तभी एक ज़ेब्रा दौड़ता हुआ आया। उसने अपने मुंह से पानी लेकर जले हुए पौधों पर डाला और धीरे धीरे वो पौधे दोबारा हरे हो गए। पर बेचारा ज़ेब्रा उदास हो गया क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।